मैं इस कछुए को नहर से पकड़कर अपने घर क्यों ले आया, ये तो आपको वीडियो के एंड में ही पता चलेगा। और इस कछुए का इतना फूलों के साथ इस्तकबाल किया गया और इसको अच्छी तरह वेलकम किया गया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो? मेरा नाम अहमद है और मुझे मिनी व्लॉगिंग करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो मैंने अपने पौधों से उस कछुए का इस्तकबाल करने के लिए फूल तोड़ना शुरू कर दिए। हुआ कुछ यूं कि हम नहर पे कुछ दिन पहले मछलियां पकड़ने गए थे, तो वहां पे हमें ये कछुआ मिला। तो हमने इसका इस्तकबाल किया और इसको पानी के अंदर छोड़ दिया। आप लोग कमेंट करके बताओ कि मैं इसको अपनी मछलियों के साथ छोड़ूं या मछलियों से अलग छोड़ूं, और ये मछलियां खाएगा या नहीं।